कपिलवस्तु। दूसरा सर्ग। पुत्रक लाभ। विश्व विदित हिमवंत उहारू। सैल शिखर नभ चूम्ही चारु सिंह विपुल हिम मंडित भ्राजे। कुंद किरीट मनहु सिर साजे। विश्वविख्यात हिमालय नाम का एक पर्वत है। उसकी सुंदर चोटियां आकाश को चूमती हैं। अत्यधिक बर्फ से ढके हुए उसके शिखर इस प्रकार शोभयमान होते हैं मानो वह पर्वत अपने सिर पर कुंद के फूलों के मुकुट पहने हुए हो। हरित भरित हिम सैल तराई। बेली बिटप त्रिन शोभित भाई। खगमृग मुक्त करहिन अभिसारु। इतोत डोलही बोलही चारु। हिमालय पर्वत की हरी भी तलहटी तरह तरह के वृक्षों, लताओं और तृणों से शोभायमान होकर बड़ी अच्छी लगती है। वहाँ तरह तरह के पशु पक्षी मुक्त रूप से विहार करते हैं और इधर उधर घूमते हुए सुंदर मीठी बोली बोलते हैं। जनपद कपिल बस्तु तेहि ठामू। राजत राजनगर सह नामू। शुद्धोदन जनपद जनराजू। करहिन सचिव मत शासन काजू। उसी स्थान पर कपिलवस्तु नाम का एक जनपद था। उसी नाम की उसकी राजधानी भी थी। उस जनपद में शुद्धोदन नाम के राजा थे जो सचिवों की राय से शासन करते थे। नाम महामाया बड़ी रानी। रूप सील गुण मानिक खानी प्रजापति लघु दूसरी जाया। सील सुगंधित कंचन काया। राजा शुद्धोदन के महामाया नाम की बड़ी रानी थी जो रूप शील और गुण रूपी मणियों की खान थी। उससे छोटी प्रजापति दूसरी रानी थी जिसकी कंचन के समान काया शील से सुगंधित थी, अर्थात वह जितनी रूपवती थी उतनी ही शीलवती थी। लाघे दून्हु भगिनीते पूरित सील सने। मन बच कर्म अभिन्न सम भिन्न भई दुई दे। वे दोनों एक दूसरे की बहन लगती थीं। दोनों शील स्नेह से परिपूर्ण थीं। वे मन वचन और कर्म से एक रूप थीं। केवल उनके शरीर अलग अलग थे। भय जब गर्भवती बड़ी रानी। अधिप उराव न जाए बखानी। राज पुरोधी बोली पठावा बोली पठावा। विधिवत मंगल पाठ करावा। जब बड़ी रानी गर्भवती हुई तब राजा को इतना हर्ष हुआ जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। उन्होंने राज पुरोहित को बुलवाकर विधिपूर्वक गर्भमंगल संस्कार करवाया। चेरी चतुर चौफेनरी लगाई। राखिन अक्ष कनी की नाई भोजन पान शयन स्नाना। सविधि करा भी सम दमदाना। राजा ने कुशल दासियों को रानी के चारों ओर लगा दिया। वे आंख की पुतली की तरह उसकी रखवाली करती थीं। उसके खाने पीने सोने नहाने आदि की व्यवस्था करती थीं तथा विधिपूर्वक उससे शमन दमन दान आदि शुभ कर्म करवाती थीं। सेवा टहल करहिन दिन राती। तारन देहिन न दीपक बाती। रानीहु नित्य नियम अनुसरी। सात्विक खान पान सब करई। वे दिन रात उसकी सेवा टहल करती थीं। उसे कोई परिश्रम का काम नहीं करने देती थीं। रानी भी सदैव निर्धारित नियमों का पालन करती थी। उत्तम खानपान ही लेती थी। वर्जित मद्य मांस नहीं ले। मन बच कर्म धर्म चित दे। बिरत बिलास बिकारन जीते। पालत आस मास नव बीते। वर्जित मासमदिरा नहीं लेती थी। मन वचन और कर्म से धर्म में चित्त लगाए रहती थी। सभी भोग विलासों से विमुख होकर सभी दूषित मनोविकारों को जीतकर पुत्र की आशा लगाए हुए 9 महीने बीत गए। प्रथम प्रसव आसन्न लखी भई रानी भयभीत। हाथ जोरी जनपाल सन बोली बचन बिनीत। अपने पहले प्रसव का समय नजदीक देखकर रानी कुछ भयभीत हो गई। एक दिन वह हाथ जोड़कर राजा से विनम्र वचन बोली। रीत पुनीत पितर कुलकेरी। पालन चहती चरण की चेरी जो राउर अनुशासन पाऊं। प्रथम प्रसव हित पीहर जाऊं। हे स्वामी, आपके चरणों की यह दासी पूर्वजों की पवित्र प्रथा का पालन करना चाहती है। अगर आपकी आज्ञा हो तो मैं पहले प्रसव के लिए अपने पीहर चली जाऊं। सुनी प्रिय बैन मुदित जनराई। अनुमति दीन ही ये हर्षाई अग्र प्रात शिव यान चढ़ाई।
दीन्ही बिदा चित चाव बढ़ाई। रानी के प्रिय वचन सुनकर राजा बहुत प्रसन्न हुए। हृदय से हर्षित होकर उन्होंने जाने की अनुमति दे दी। दूसरे दिन प्रातः पालकी में चढ़ाकर उसके मन के उत्साह को बढ़ाते हुए राजा ने उसे विदा कर दिया। पिय मुख हेरी नयन भरी नीरा थामी रही, और प्रेम अधीरा धाय प्रवीण सखी मुँह बोली। संग चली सजी निज निज डोली। प्रियतम के मुख को देख आंखों में आंसू भरकर रानी प्रेमाधीर हृदय को थामे रह गई। कुशल दाइयां और मुँह बोली सखियां भी अपनी अपनी डोलियों में सजकर रानी के साथ चली। बासन बसन असन बहुपाना, लादी चले खर खच्चर नाना सज्जित अस्त्र शस्त्र भट बाके। डोलिन संग चले हय हाके। आवश्यक बर्तन, कपड़े और खाने पीने की वस्तुएं लादकर अनेक गधे और खच्चर रवाना हुए। अस्त्र शस्त्र से सजे हुए बहादुर योद्धा अपने घोड़ों को हाँकते हुए डोलियों के साथ साथ चलने लगे। कपिल वस्तुते कूच करी नगर देवधोर, लांघत पाठ पहाड़ बन बढ़ेव गुल्म बरजोर। कपिल वस्तु से प्रस्थान करके वह टोली वन, पर्वत और मैदानों को लांघते हुए बड़ी तेजी से देवदह नगर की ओर बढ़ने लगी। बीच ही एक कुसिक बन पड़ई। लुम्बिनी नाम भुवन मन हरई, आतप ताप हरन सुखदाई। शीतल छाह महीतल छाई। बीच में ही एक शाल वन पड़ता था जिसका नाम लुम्बिनी था। वह सारे संसार के मन को मोहने वाला था। वृक्षों की शीतल छाया धरती पर फैली हुई थी, जो ग्रीष्मकाल के ताप को हरण करके सुख देने वाली थी। खग मृग डोलही बोलही चारु, चरही चतुर्दिक करहिन बिहारू। झूलही बेली बिटप फरी फूले, गुंजही भृंग निकुंजन भूले। वहां पर पशु पक्षी घूमते थे और मीठी बोली बोलते थे। वे चारों तरफ विचरण करते थे और क्रीड़ाएं करते थे। फले फूले वृक्षों पर लताएं झूलती थीं। कुंजों में मतवाले भंवरे गुंजार करते थे। पवन झकोरन के झकझोरे, तरु फल फूल झरही बरजोरे। साल बिपिन लही शीतल छाही, बिरमी गयो दल कानन माही। हवा के झकोरे वृक्षों को झकझोरते थे तो उनसे बरबस फल फूल और पत्ते झड़ते थे। शालवन में शीतल छाया पाकर वह दल वहीं ठहर गया। बिपिन बहार निरखी हर्षानी, बागन लागी मुदित मन रानी। पवन झकोर झुकी तरुडारी, उछरी उछाह गहिसी सुकुमारी। जंगल की बहार देखकर रानी बहुत हर्षित हुई। प्रसन्न मन से इधर उधर घूमने लगी। उसी समय हवा के झोंके से एक पेड़ की डाली नीचे की ओर झुकी। सुकुमारी रानी ने उत्साह से उछलकर उसे पकड़ लिया। तेही छिन पवन प्रकोप बस ऊपर उठी गए डार। छारी न पाई भीति बस टंगी गगन लाचार। उसी क्षण हवा के प्रकोप से वह डाली फिर से उठ गई। वह भय के कारण उसे छोड़ न पाई और लाचार होकर ऊपर टंग गई। छिन नीचे छिन ऊपर जावे, चरण धरातल टेकी न पावे। भय बस छारी न पावती डारी, अकबकाती अति कातर नारी। उस डाली के साथ वह कभी नीचे और कभी ऊपर उठ जाती थी। जमीन पर पैर नहीं टिका पाती थी। भयवश डाली छोड़ भी नहीं पाती थी। वह भयभीत नारी अत्यधिक घबरा रही थी। तेही छिन तेज प्रसव की पीरा, उठी उदर भय निपट अधीरा। छूटत दारी नारी अकुलानी, गिरी पछार खाई भुई रानी। उसी समय उसके पेट में तेज प्रसव की पीड़ा उठी, जिससे वह बहुत व्याकुल हो गई। तभी रानी के हाथ से डाली छूट गई और वह पछाड़ खाकर जमीन पर गिर पड़ी। सुनतही चीख धाय सब धाई, इत उत घेरी चेरी बहु आई। भई पीर बस बाम बिहाला, प्रसव पुनीत भयौ तेही काला। उसकी चीख सुनते ही धाय दौड़ पड़ी। इधर उधर से घेरा बनाते हुए बहुत सी दासियां भी आ गईं। रानी प्रसव पीड़ा से व्याकुल हो गई। उसी समय पवित्र प्रसव हुआ। लाल गौर तनु जनु मधु मोवा, कहाँ कहाँ कही बालक रोवा। मास बिसिक तिथि पूरन मासी, भयो प्रगट शिशु लोक प्रकाशी। उसका शरीर लाल और गोरा था
मानो शहद में मोया हुआ हो। बालक पैदा होते ही कहाँ कहाँ कहकर रोने लगा। वह बैसाख माह की पूर्णमासी थी जब विश्व को प्रकाशित करने वाला वह बालक पैदा हुआ। पाए सुकाल सुलाल भयो अवलोकी सखी सुख पावन लागी। नारही छीनी सुधाय सुवारी कुमार ही लय नहबावन लागी। चीर नए नव जाथी बिक्रम नारी नई पहिरावन लागी। पाए निछावर मोहन माल सुवासिनी सोहर गावन लागी। उस सुंदर बालक ने बड़े सुंदर समय में जन्म लिया। उसे देखकर रानी की सखियों को बड़ा सुख प्राप्त हुआ। नाल काटने के बाद कुशल दाइयां कुमार को स्वच्छ जल से नहलाने लगी। कुंवारी कन्याएं मोहन माला की निछावर पाकर सोहर गीत गाने लगी। सास बाज अनुकूल जंगल बिच मंगल भयो। तरु बरसा भी फूल खगदल गावही गीत शुभ। उस समय सभी राजसज्जा अनुकूल थी। जंगल के बीच मंगल हो गया था। तरुवर पुष्प वर्षा कर रहे थे। पक्षी मंगल गीत गा रहे थे।